हमारे पास आई है क्रेटा। इसमें प्रॉब्लम यह है कि जब भी हम ब्रेक मारते हैं तो टायर आगे पीछे होता है, आवाज आती है गड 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 गड। तो इसके अंदर अगर कभी भी आपको ऐसी गाड़ी में प्रॉब्लम लगे, कोई सी भी गाड़ी हो, यहाँ तक कि स्विफ्ट मारुति की हो, हुंडई की हो, या किसी भी कंपनी की हो, अगर ऐसा प्रॉब्लम आती है तो ये करो, ये देखिए जो इसके चिमटे के बुश हैं ये बिल्कुल टूट गए हैं। ये प्रॉब्लम इसकी वजह से आती है। तो आपको आर्म चेंज कराने की जरूरत नहीं है, बुश बुश डलवा लीजिए, इससे आपकी प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट हो जाता है। और ये दोनों तरफ चेंज कराइए आप बुश, क्योंकि एक तरफ से ही नहीं कटता, ये दोनों तरफ से होता है, किसी में ज्यादा होता है किसी में कम होता है।